Again, a very good morning to all of you. I hope you all are doing good and you all are fit and fine and following all your all the rules of isolations provided by our government. So today we are going to discuss our next topic of the chapter judiciary, and that is the structure of the judiciary in my last class. I have given you the overview of the structure of the judiciary. Okay, so I will repeat it again. What is the structure of the judiciary? Okay, so basically the Indian judiciary system has single integrated judicial system. What is the meaning of single integrated judicial system? It means it does not have separate state courts. It has separate state courts like high courts, district courts, but all are integrated. They all are not fully independent, unlike to other federal countries like USA and all. India is also a federal country, but यहाँ पे जो आपके lower courts हैं, high courts, district courts, इनके जो decisions हैं उनको क्या है, उनको review किया जा सकता है by the judicial, by the super most senior most judicial structure. Okay, so India has, अगर question आता है, if one mark में आ गया या कुछ, तो if पूछा जाता है व्हाट इज द स्ट्रक्चर ऑफ द जुडिशियरी, इंडियन जुडिशियरी, इट हैज सिंगल इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम. ओके, द स्ट्रक्चर ऑफ जुडिशियरी इज इन पिरामिडिकल फॉर्म. ठीक है, पिरामिड में है. जैसे कि जो पिरामिड, इट मींस सबसे लोअर में जो है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स है, दे आर सो मेनी, बट इनकी जो पावर है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से कम है. देन हायर कोर्ट, मिडिल में आपका हाई कोर्ट है, दे एज कंपेयर टू डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स दे आर फ्यू, बट इनकी जो पावर है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से ज्यादा है. देन सुपीरियर मोस्ट, सीनियर मोस्ट इज द सुप्रीम कोर्ट, वेरी फ्यू, टोटल देयर आर ओनली 9 जजेस इन सुप्रीम कोर्ट, बट इसकी जो पावर है सबसे ज्यादा है. इट इज सुपीरियर, इट हैज सुपीरियर इन पावर्स. इसको हमने एपेक्स अथॉरिटी भी बोला गया है, और ऐसा भी माना जाता है सुप्रीम कोर्ट इज नोन एज द गार्जियन ऑफ द इंडियन जुडिशियरी सिस्टम एंड ऑल्सो द कॉन्स्टिट्यूशन. ओके, so the lower courts function under the direct superintendence of the higher court. The lower courts, all the subordinate courts, all the lower courts function in the under the supervision of the higher courts. जितने भी आपके subordinate courts हैं, district courts हैं, ठीक है, वो किसके supervision में work करते हैं? अपने higher courts के supervision में work करते हैं, ठीक है? So this is a diagram, or you can say the flow chart given in your NCERT book. Start करते हैं हम यहाँ से, subordinate court से start करते हैं. Subordinate courts जो सबसे lower courts होते हैं, they consider cases of civil and criminal nature. First of all, who will tell me what is the basic difference between the civil and criminal court? Beta, civil court and criminal court. Civil courts, that type of court who deal with the cases of properties, divorce, etc. And criminal court, जो आपके murder murder हो जाते हैं, ठीक है, जो ये basically the crime, ठीक है, violence हो गया, ये सारे जितने भी cases हैं वो criminal courts में जाते हैं, ठीक है. अब बेटा यहाँ पे एक जो basic difference बहुत बार सुनने को मिलता है subordinates और district courts में, कि जो subordinate district court में बोला जाता है district judge और session judge. Actually both the judges, district judge or session judge, दोनों ही same होते हैं, but in civil it is known as district court, और जो criminal cases है उसमें उनको session judge के नाम से बुलाया जाता है. तो बहुत बच्चे confused हो जाते हैं, तो इसमें confused मत होना, district judge और session judge both are the same, ठीक है.
दोनों सेम ही है, बस नेम अकॉर्डिंग टू द नेचर ऑफ द क्राइम और नेचर ऑफ द केस उनको नेम अलग दे दिया गया है, ठीक है। अब देखिए ये जो सब ऑर्डिनेट केसेस है ना, जिसमें सिविल और क्रिमिनल नेचर के केसेस आते हैं, ये सबसे लोअर डाउन केस होते हैं, ठीक है। जो तहसील लेवल पे आप बोल सकते हो कि तहसील लेवल पे अगर कोई सपोज एक केस आ गया कि ये फलाना इंसान है, इसने क्या किया, मेरी बकरी चुरा ली, तो वो सबसे पहले ये सबऑर्डिनेट कोर्ट में आएगा या तहसील लेवल पे या पंचायत लेवल पे आएगा, ठीक है। तो उसने जो भी वहाँ पे जज है उसने बोल दिया ठीक है आपका ये केस जो है हम हैंडल ये बकरी जो है इसकी है आपकी नहीं है, उसने अपना जजमेंट दे दिया। देन अगर जो भी एक्स वाई जी पर्सन है उसने बोल दिया कि मैं आपके जजमेंट से खुश नहीं हूँ, तो देन ही कैन मूव टू द डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। सबने ये पढ़ा है कि अगर हम डिस्ट्रिक्ट से डिस्ट्रिक्ट के कोर्ट के डिसीजन से हैप्पी नहीं है तो वी कैन मूव टू हाई कोर्ट, एंड अगर हाई कोर्ट के डिसीजन से हैप्पी नहीं है तो वी कैन मूव टू द सुप्रीम कोर्ट। तो जस्ट लाइक दैट जो सबऑर्डिनेट कोर्ट होते हैं, लोअर डाउन कोर्ट्स होते हैं, सबसे पहले कोई भी प्रॉब्लम अराइज होती है तो सबसे पहले सबऑर्डिनेट कोर्ट्स के पास जाता है। After that, it can move to the district court. Okay, it deals with the cases arising in the district, whatever the district. ठीक है, बीकानेर एक district है। अब बीकानेर के अंदर आपके बहुत सारे villages, बहुत सारी तहसील्स, ऐसे बहुत सारे ऐसे आते हैं, ठीक है। तो अब इस तहसील में सपोज आपका कोई क्राइम हुआ है, ठीक है, कोई भी केस आया है, सपोज प्रॉपर्टी डिस्प्यूट ही आ गया है, तो यहाँ पे जो सबऑर्डिनेट कोर्ट है वो उससे डील कर रहा है, बट ही इज नॉट हैप्पी विद द डिसीजन ऑफ द सबऑर्डिनेट कोर्ट, देन ही कैन मूव टू द डिस्ट्रिक्ट लेवल कोर्ट। एंड डिस्ट्रिक्ट लेवल कोर्ट में, ठीक है, जैसे बीकानेर है, बीकानेर जो आपका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है वो कहाँ पे सिचुएटेड है, आपका बीकानेर में सिचुएटेड है, तो ही कैन मूव टू द डिस्ट्रिक्ट एंड अपना जो भी केस है वो डिस्ट्रिक्ट के सामने वो क्या करेगा, प्रेजेंट करेगा। So district court deals with the cases arising in the district. जितने भी उस district के अंदर villages और तहसील्स आती हैं, उसमें जितने भी cases हैं, उसके साथ वो deal करता है। It also considers appeals on decisions given by lower courts, which I already told you. अगर lower courts, subordinate courts में कोई कोई decision लिए गए हैं और कोई भी X Y Z person he is not happy with the decision of that subordinate court, then district court can appeal on the decisions given by that subordinate court or lower court. Then move to decides cases involving serious criminal offences. उस डिस्ट्रिक्ट में अगर कोई सीरियस केस होता है, सीरियस क्रिमिनल ऑफेंस होता है, कोई मर्डर वर्डर हो जाता है या फिर बहुत हाई लेवल कोई वायलेंस हो जाता है, तो वो सारे जो केसेस हैं वो कौन डील करता है, वो डील करता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। सबसे पहले आपके पास वो कहाँ पे आएगा, वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के सामने आएगा, ठीक है। Then we can move to the high court, ठीक है, subordinate. देखो according to the boxes also, देखो box जितने जितने छोटे हैं मतलब उनकी power उतनी ही कम है, तो हम subordinate court बहुत ही छोटा आपका इसका box बना हुआ है, मतलब इसकी power भी बहुत कम है। Then move to district court, larger than subordinate court but lower than the supreme court and the higher court. Then we can move to the higher courts, okay. Higher court can hear appeals from lower courts, ठीक है, if xyz person he is not happy with the decision of the district court, then he can appeal to the higher court, okay. जो high court है वहां पे वो appeal कर सकता है, जो भी suppose अपना राजस्थान है, राजस्थान में बहुत सारे अब districts हैं, ठीक है, अगर बीकानेर का है, सपोज बीकानेर में कोई केस हुआ है एंड ही इज नॉट हैप्पी विद द डिसीजन ऑफ द बीकानेर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, देन ही कैन मूव टू द हाई कोर्ट ऑफ राजस्थान विच इज सिचुएटेड इन जयपुर, ओके। कैन इश्यू रिट्स फॉर रीस्टोरिंग फंडामेंटल राइट्स। You all have studied about fundamental rights and writs in your in chapter number 2.
जो आपका फंडामेंटल राइट्स का चैप्टर है उसमें आपने क्या किया है, रिट्स के बारे में पढ़ा है. तो जो हाई कोर्ट है, रिट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट डू यू मीन बाय द टर्म रिट? यू आप सब ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, मुझे कोई बताएगा व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रिट और व्हाट इज रिट? यस, रिट इन one of our fundamental right to the constitutional remedy is given in under article 32. Writ is in lamest language, agar main aapko bolti hu, ek order hota hai, theek hai, kiske through hota hai? हायर कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट एक ऑर्डर देती है कि एक समथिंग हायर अथॉरिटी एक स्टेटमेंट और एक डॉक्यूमेंट इश्यू करवाती है, ठीक है, कि जैसे आप जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करते हैं आपके अंडर द राइट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज which is given in Article 32, उसमें writ के बारे में दिया गया है. There are five types of writ. Most मतलब basic जो writs हैं वो five types के हैं. उसको भी अभी हम आगे discuss करेंगे. Already आप discuss आप पढ़ चुके हो writs के बारे में, but फिर भी हम एक बार discuss कर लेंगे. तो जो writs हैं, ठीक है, habeas corpus, mandamus, ये prohibition, mandamus, certiorari, quo warranto, etc. ये जो writs हैं, ये issue कर सकती है high courts, ठीक है, for restoring our fundamental rights and for protecting our fundamental rights, okay? It can also deal with the cases within the jurisdiction of the state. State के suppose this is a state, अब इसके अंदर जितने भी आपके courts जो cases हैं, जैसे मैंने आपको example दिया था कि बीकानेर है, बीकानेर district court ने कोई एक decision दिया है and the person is not happy with that decision, then he can move to the high court. तो इस state में राजस्थान, suppose example दिया है एक state का, राजस्थान में आप जितने भी आपके state ये districts हैं, इसके matters को क्या है हाई कोर्ट क्या कर सकता है, डील कर सकता है. ज्यूरिसडिक्शन क्या है, एक आपका अथॉरिटेटिव एरिया हो गया, एक दायरा हो गया, ठीक है, कि जहां पे वो वर्क कर सकता है, वो जो हाई कोर्ट के जजेस हैं जो उस पे डील कर सकते हैं. इट कैन ऑल्सो एक्सरसाइज सुपरिंटेंडेंस एंड कंट्रोल ओवर कोर्ट्स बिलो इट. हाई कोर्ट से बिलो, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इट, हाई कोर्ट से बिलो जितने भी कोर्ट्स हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स और सबऑर्डिनेट कोर्ट्स, उनको सुपरवाइज करता है वो, और उनके डिसीजन को भी वो, उनके वर्क को भी वो कंट्रोल कर सकता है, और उनके डिसीजन को भी वो क्या कर सकता है, डील करता है, ठीक है. Now we further move to our next type of court, that is Supreme Court, and it is the highest authoritative court. Okay, highest authoritative, or आप बोल सकते हो apex authority जिसके पास है, that is Supreme Court. Its decisions are binding on all courts. What जितने भी कोर्ट्स हैं उसके डिसीजंस क्या है उन पे बाइंड करते हैं. इट कैन बाइंड ऑल द डिसीजंस ऑफ द कोर्ट्स, ऑल द लोअर कोर्ट्स. नेक्स्ट, कैन ट्रांसफर जजेस ऑफ हाई कोर्ट्स. सुप्रीम कोर्ट हैज द पावर टू ट्रांसफर द जजेस ऑफ हाई कोर्ट्स टू अनदर स्टेट्स. नेक्स्ट, कैन मूव केसेस फ्रॉम एनी कोर्ट टू इटसेल्फ. कोई भी हाई कोर्ट किसी भी डिस्ट्रिक्ट अगर कोई केस है वो अपने पास क्या कर सकता है, वो उस केस को डील कर सकता है. वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो या फिर हाई कोर्ट है, अगर सुप्रीम कोर्ट को लगता है कि वो केस मुझे डील करना चाहिए, देन ही कैन मूव दैट केस टू इटसेल्फ. नेक्स्ट, कैन ट्रांसफर केसेस फ्रॉम वन हाई कोर्ट टू अनदर कोर्ट. ठीक, अनदर, फॉर एग्जाम्पल कि एक स्टेट है आपका आंध्र प्रदेश है और दूसरा है आपका वेस्ट बंगाल, और अगर सुप्रीम कोर्ट को लगता है वेस्ट बंगाल का जो वेस्ट बंगाल में कोई केस आया है और उसके जो मेन रिक्वायरमेंट्स है या फिर वो जो केस है, कोई भी क्राइम हुआ है या फिर अगर वो सिविल का भी केस है, वो मोस्टली क्या है आंध्र प्रदेश से रिलेटेड है, तो वो जो सुप्रीम कोर्ट के पास ये पावर होती है
कि वो ये जो केस है आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के पास ट्रांसफर कर दे. ओके, सो दिस इज द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द इंडियन जुडिशियरी सिस्टम. नाउ वी विल स्टडी अबाउट द ज्यूरिसडिक्शंस ऑफ सुप्रीम कोर्ट. Supreme Court of India, it is one of the very powerful courts anywhere in the world. ठीक है, अगर हम compare करते हैं किसी world में तो one of the powerful courts है Supreme Court India का. But Supreme Court, however, its function within the limitation imposed by the Constitution, जितनी भी powers mention की गई है Constitution में, उसी के according Supreme Court क्या है, function करता है. All the powers and responsibilities and functions of the Supreme Court has specific jurisdiction or scope of powers. ठीक है, all the powers and functions are mentioned of the Supreme Court has mentioned in our constitution. और supreme court अपने specific jurisdiction तक ही work कर सकता है और उसके scope of powers तक जो भी powers mentioned है उसी के according वो work करेगा. So this is a flow chart given in your book, jurisdiction of supreme court. What are the jurisdiction, कौन कौन से ऐसे दायरे हैं जिसपे supreme court जो है work करेगी. First is original jurisdiction. ठीक है, original मतलब सुप्रीम कोर्ट को किस लिए बनाया गया है. ओरिजिनली उसका वर्क जो है क्या है, इट सेटल्स द डिस्प्यूट्स बिटवीन द यूनियन एंड स्टेट्स एंड अमंग स्टेट्स. यूनियन और सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में अगर कभी डिस्प्यूट हो जाता है या स्टेट के बीच में कभी डिस्प्यूट हो जाता है तो उनके डिस्प्यूट्स को सेटल करने के लिए उनको डिस्प्यूट्स को सुप्रीम कोर्ट सेटल करता है. एंड दिस इज ओरिजिनल jurisdiction. Next is writ. Writ क्या है, एक एक आपका बोल सकते हो order है जो issue करता है. and किन चीजों पे जो है supreme court writs issue कर सकता है, can issue writs of habeas corpus, mandamus, prohibition, certiorari and quo warranto to protect the fundamental rights of the individuals. All these writs are mentioned in article 32 of article 32 and habeas corpus. Anybody wanted to describe these writs, what are these writs, agar kuch yaad hai to. Habeas corpus. What is habeas corpus? It is a writ which means that the court orders that the arrested person should be presented before it. It can also order to set free an arrested person if the manner or grounds of arrest are not lawful or satisfactory. Habeas corpus kya hai? इसका मतलब ये है कि जो कोर्ट ऑर्डर्स देती है कि जो जिस भी पर्सन को आपने अरेस्ट किया है उसको आपको प्रेजेंट करना होगा. कुछ एक लिमिटेड टाइम पीरियड होता है, उस टाइम पीरियड के में आपको कोर्ट के सामने उस अरेस्टेड पर्सन को प्रेजेंट करना है. और कोर्ट ये भी ऑर्डर दे सकती है कि अगर आपने अनलॉफुली उस पर्सन को आपने अरेस्ट किया है तो आपको उसको क्या है फ्री भी करना पड़ेगा, उसका जो अरेस्ट है वो कैंसिल करना पड़ेगा. नेक्स्ट इज मैंडेमस. व्हाट इज मैंडेमस? इट मींस दिस इज अ टाइप ऑफ रिट issued when the court finds that a particular office holder is not doing legal duty and thereby is violating on the rights of the an individual. Aisa writ jab court ko lagta hai, court agar dekhti hai, find out karti hai ki jo bhi particular office holder hai wo apna kaam jo hai, apni jo legal duty hai wo वायलेट कर रहा है. ठीक है, लीगल ड्यूटी वो सही से नहीं कर रहा है, इंडिविजुअल के राइट्स को वायलेट कर रहा है, देन कोर्ट कैन इशू द रिट ऑफ मैंडेमस. नेक्स्ट इज प्रोहिबिशन. प्रोहिबिशन दिस रिट इज इशूड बाय एनी ऑफ द कोर्ट, दैट इज सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट.
ठीक है, और ये रिट कब इश्यू किया जाता है, जब व्हेन अ लोअर कोर्ट हैज कंसिडर्ड अ केस गोइंग बियॉन्ड इट्स ज्यूरिसडिक्शन, अपने लीगल अथॉरिटी से, अपने लीगल अथॉरिटेटिव एरिया से आगे जाके जब कोई भी लोअर कोर्ट वर्क करता है, ठीक है, लोअर कोर्ट उस पे वर्क करता है, देन ही कैन इश्यू अ रिट ऑफ प्रोहिबिशन. नेक्स्ट, certiorari. What is certiorari? Certiorari is a kind of a writ in which the court orders a lower court or another authority to transfer a matter pending before it to the higher authority or court. कोई भी आपका जो matter है वो अगर पेंडिंग पड़ा है लोअर कोर्ट्स के पास, तो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट क्या कर सकता है कि वो मैटर अपने पास ट्रांसफर करवा सकता है, एंड दिस मैटर, दिस टाइप ऑफ रिट इज नोन एज सर्टियोरेरी रिट, ओके, इश्यूड बाय द सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट. नेक्स्ट इज क्वो वारंटो. क्वो वारंटो क्या है? If the court finds that a person is holding office but it is not entitled to hold that office, it issues the writ of quo warranto and restricts that person from acting as an office holder. अगर court को लगता है कि ये जो particular XYZ जो भी person है वो इस office को hold कर रहा है, but he is not entitled to hold that office, then court क्या करेगी? Quo warranto का writ issue करेगी, ठीक है? These are the some of the writs issued by the Supreme Court. Supreme Court इन writs को भी issue कर सकता है. Next is appellate. Appellate means to appeal. Supreme Court tries to appeal from lower courts in civil, criminal and constitutional cases. अगर जो भी cases आपके लोअर कोर्ट्स में हुए हैं, आइदर इट इज सिविल, क्रिमिनल और कॉन्स्टिट्यूशनल, वो सारे के सारे कोर्ट्स को वो अपील कर सकता है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है? नेक्स्ट इज एपलेट में एक और आपका स्पेशल पावर्स मेंशन की गई है कैन सुप्रीम कोर्ट की, एंड व्हाट इज दिस स्पेशल पावर? It can grant special leave to an appeal from any judgment or matter passed by any court in the territory of India. कोई भी lower court ने अगर कोई judgment दिया है तो supreme court के पास ये power है कि वो उस decision को क्या कर सके, वो pass on करे. अगर जो भी उन्होंने punishment दिया, suppose कोई punishment दे दी है, तो वो उस punishment को remove कर सकती है और उसको leave कर सकती है. ये एक special power होती है supreme court के पास. Next is advisory jurisdiction. What is this advisory jurisdiction? It means advises the president on matters of public importance and law. President जो है Supreme Court के judges से, Supreme Court से advice लेती है किन matters में, public importance में, public matters में, और कुछ जो important laws होते हैं उनमें. Okay? So this is like the overview of the jurisdiction of Supreme Court. अब हम हर एक टाइप के जो jurisdiction है, ये four types की jurisdiction है, जिसको अभी हम elaborately पढ़ने वाले हैं अपनी next class में. Five types के jurisdictions कौन कौन से हैं? Original jurisdiction, writ jurisdiction, appellate jurisdiction and advisory jurisdiction. Okay, under appellate, we will also talk about some of the special powers of the Supreme Court also. Okay, this is all about today. Thank you for joining the class, everybody.